राम जी आपका फ़ोन आया है। राम जी आप कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए। मिस्टर राम जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन की घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए राम जी। आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए राम जी। प्लीज़ पिक अप द कॉल राम जी। आपका अर्जेंट मीटिंग है राम जी।